أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ودخل معه السجن فتيان، قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، نبئنا بتأويله، إنا نراك من المحسنين. صدق اللہ العظیم. یہاں سے واقعے نے ایک دوسرا رخ لیا ہے. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام باوجود اس کے کہ ہزاروں صلاحیتیں تھیں لیکن جیل پہنچ گئے. اس سے آج کی نوجوان نسل کو ایک سبق ہے، اگر آپ باصلاحیت انسان ہیں، اگر آپ ایماندار انسان ہیں، اگر آپ محنتی ہیں، کوشش کرنے والے ہیں، تو آپ کو لوگوں سے سہارے لینے کی ضرورت نہیں ہے. جہاں بھی آپ جائیں گے وہاں پر چابلوس لوگوں کو اوپر رکھا جائے گا اور باصلاحیت لوگ نیچے رہیں گے. وہاں پر ڈنڈی مارنے والے اوپر ہوں گے اور آپ نیچے رہیں گے. آپ کے اندر ہزاروں صلاحیتیں جمع ہیں، اس کے باوجود آپ کو قید خانے میں ڈال دیا جائے گا. لیکن اگر واقعتاً آپ میں صلاحیت ہے، اگر واقعتاً آپ قابل ہیں، واقعتاً آپ ایماندار ہیں، تو ایک دن آپ ضرور اقتدار میں آئیں گے. یہ حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعے میں ہمیں سمجھا دیا گیا ہے. چنانچہ کوئی شخص ماسٹرز کیا ہوا ہے، انجینئرنگ کیا ہوا ہے، یا ان پڑھ ہے، گنوار ہے، لیکن اس کے باوجود ایمانداری سے دکان چلاتا ہے، لیکن اس کا صاحب اس سے خوش نہیں ہے. اس کا صاحب طرح طرح کے ٹونٹ کرتا ہے، تانے دیتا ہے، کیونکہ اس کو ضرورت ہے کسی چابلوس کی جو کہتا ہے کہ صاحب آپ تو واجیوا کمال ہے آپ کا، آپ تو ایسے ہیں، آپ تو ویسے ہیں. عام طور پہ جو بڑے لوگ ہوتے ہیں وہ تھوڑے سے کان کے کچے ہوتے ہیں، ان کو تعریف سننے کی عادت ہوتی ہے، تعریف سنے بغیر وہ کام نہیں کرتے. اور جو باصلاحیت آدمی ہے وہ چابلوس نہیں ہوتا، سمجھ رہے ہیں؟ باصلاحیت انسان کی ایک پہچان ہے. جو باصلاحیت ہوتا ہے وہ چابلوسی نہیں کرتا، کیونکہ اس کو اپنی محنت پر اعتماد ہوتا ہے، اس کو اپنی تعلیم پر بھروسہ ہوتا ہے، اس کو اپنے ہنر پر ایک کانفیڈنس ہوتا ہے کہ میں کر سکتا ہوں. چنانچہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کوئی اس طرح کی بات نہیں کی، خاموشی سے جیل چلے گئے اور جیل میں جا کر اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا اور انہی صلاحیتوں کے لوہے کے بلبوتے پر واپس آئے. واپس آئے اور کیسے واپس آئے، انشاءاللہ امید ہے ہم ایک دو دن میں اس کو پڑھیں گے. لیکن ابھی جیل کے اندر جا کے حضرت یوسف کی صلاحیتیں کیسے کھلی ہیں وہ یہاں پر بتایا جا رہا ہے. وَدَخَلَ مَعَهُ السِّجْنَ فَتَيَانِ. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جب جیل میں تھے تو ان کے ساتھ دو نوجوان، جو دو جوان لوگ جو ہے وہ جیل کے اندر آئے. اصل میں کیس چل رہا تھا، کیس یہ چل رہا تھا کہ بادشاہ کے کچھ دشمن تھے عمرا میں دربار کے اندر. تو وہ جو دربار میں بادشاہ کے دشمن تھے انہوں نے بادشاہ کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا. اب منصوبہ یہ بنایا کہ جو بادشاہ کو انار کا شربت پسند تھا، تو جو بادشاہ کو انار کا شربت بنا کے دیتا ہے اس سے کہا کہ تم نے اس شربت میں زہر ملانا ہے. اور جو خباز تھا روٹی بنانے والا،
उससे कहा कि तुमने बादशाह जो रोटी खाते हैं, हम देखते हैं जो घर का बड़ा होता है वो एक अलग तरह की रोटी खाता है, छोटे बच्चे नान खाते हैं, फलां पराठा खाता है, तो ऐसे बादशाह एक अलग तरह की रोटी खाता था। तो जो बादशाह रोटी खाता है ना, उस रोटी के अंदर तुमने आटे में जहर मिला के रोटी पकानी है। चुनाचे दोनों तैयार हो गए। जब दोनों तैयार हुए कि चलो इससे बचेगा तो इससे मरेगा, तो ये जहर तैयार किया गया। जब जहर आया, खब्बास रोटी रख के चला गया, लेकिन जो शरबत पिलाने वाला था, वो जारी बात है, वो शरबत पिलाने वाला शरबत को ताज़ा रखता है, उसको ठंडा रखता है, तो उसने देखा तो वो कहने लगा बादशाह सलामत, उसके सामने बादशाह जहर पी रहा है तो उससे बर्दाश्त नहीं हुआ। कहा बादशाह सलामत आप इसको ना खाएं और ये शरबत ना पिए। कहा क्यों? कहा मसला ये है कि हम दोनों को रिश्वत दी है और हम दोनों ने इसमें जहर मिलाया है, आप इसको ना खाएं। और भी बहुत से वाक्यात लिखे हैं, मैं उसमें चला जाऊंगा तो हमारे पास वक्त नहीं रहेगा। चुनाचे बड़े दिलचस्प किस्म के वाक्यात हैं, लेकिन उनमें जाने की ज़रूरत नहीं है, जो बुनियादी बात है वो समझ में आ रही है। बादशाह ने कहा अच्छा मैं इसकी इन्वेस्टिगेशन करता हूँ, इन दोनों को कैद कर दो। चुनाचे इन दोनों को कैद में डाल दिया, उस जेल में डाला जहाँ हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम थे। चुनाचे उस कैद में दोनों ने ख्वाब देखा। जो पानी वाला था उसने ख्वाब देखा कि मेरे पास एक ताकचा है, जैसे खिड़की होती है ना, इसको एक इसको इस खिड़की को बिल्कुल छोटा कर दो तो ताकचा बन जाता है, तो ताकचा है, उसके अंदर अंगूर की अंगूर के फूल लटक रहे हैं और अंगूर की बेलें भी लटक रही हैं। वो बेलें लटकी हैं और मैंने उसमें से अंगूर तोड़े हैं और अंगूरों को मैंने हाथ से नचोड़ा है या पाँव से नचोड़ा है, वो ये तरीकाकार होता है अंगूर को नचोड़ने का, तो वो मैंने नचोड़ा और नचोड़ के मैंने उसको ठंडा किया और ठंडा करके मैंने बादशाह को पिलाया। और जो खब्बास है रोटी नानबाई ने कहा कि मैंने ख्वाब ये देखा है कि मैं अपने सर पर तीन टोकरियां, एक यहाँ और एक सर पे, तीन टोकरियां लेके जा रहा हूँ और इस टोकरी के ऊपर जो रोटियां हैं इसको परिंदे खा रहे हैं। ये इन दोनों ने ख्वाब देखा और इन दोनों ने ख्वाब देखकर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से बयान किया। अब इसको कुरान से समझे। قال احدهما اني اراني اعصر خمرا, मैंने ये देखा कि मैं शराब नचोड़ रहा हूँ, यानी मैं आपके लिए शराब नचोड़ रहा हूँ, अंगूर के नचोड़ने से शराब बनती थी, नंबर एक। नंबर दो, आसिर अंगूर नचोड़ने को कहते हैं। नंबर दो, वकाल अल आखर, और दूसरे ने कहा इन्नी अरानी अहमिल फौक रासी खुब्ज़ा, मैं सर के ऊपर रोटियाँ लेके जा रहा हूँ, और कैसी रोटियाँ, ताकुल अत्तैर मिन्हु, इसमें से परिंदे खा रहे हैं। नब्बेना बितावीली, आप हमें इसकी ताबीर बताएं। ये था हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का पहला हुनर। दूसरा हुनर, इन्ना नराका मिनल मुहसिनीन, और हम आपको देखते हैं कि आप नेकोकार हैं। चुनाचे दोनों ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा कि हमें तो आपको देखते ही मोहब्बत हो गई। तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जवाब में फरमाया नहीं, मुझसे मोहब्बत ना करो। क्यों? बचपन में मेरी फूफी ने मुझसे मोहब्बत की, चोरी के इल्ज़ाम में मुझे घर में पकड़ के कैद कर दिया, फिर मेरे वालिद ने मुझसे मोहब्बत की तो मुझे कुएं में डाल दिया गया, और फिर जुलेखा ने मुझसे मोहब्बत की और मैं जेल में आ गया। अब तुम अगर मुझसे मोहब्बत करोगे तो मैं पता नहीं किधर जाऊँगा। अलबत्ता ये है कि मैं तुमसे ये कहता हूँ कि मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि अल्लाह मुझसे मोहब्बत करे। ये बात इतनी ज़रूरी नहीं थी, लेकिन इसमें एक नुक्ता है जो बताना ज़रूरी है। ये यहाँ पर नौजवान बच्चे बैठे हुए हैं और बहुत सी ख़वातीन भी सुन रही होती हैं। ये जो नौजवान बच्चे, जो बेरीश बच्चे होते हैं, जिनकी उम्र में टीन एजर्स होते हैं, इनको ख़ास तौर पे, इनको आम तौर पे, और लड़कियों को ख़ास तौर पे, कोई भी शख्स अपनी मोहब्बत का झांसा, तुम मुझे बहुत अच्छे लगते हो, तुम मुझे बहुत अच्छी लगती हो, तो जो आपसे ये कहना कि तुम मुझे बहुत अच्छे लगते हो, तुम मुझे बहुत अच्छी लगती हो, उसको साफ मना करें। ये धोखा किसी और को देना, ये झूठ किसी और से बोलना,
समझ रहे जी, ये सब नकली मोहब्बतें हैं जो इंसान को तबाह कर देती हैं, बर्बाद कर देती हैं। जब तक निकाह नहीं होता, शादी नहीं हो जाती, उस वक्त से पहले कभी किसी से मोहब्बत नहीं करना, ये जहन में रखना। जी लव मैरिज होनी चाहिए, अरेंज मैरिज होनी चाहिए, मुझे तो समझ में नहीं आता कि ये मौजू ही कैसे छेड़ लिया जाता है, ख़ासतौर पर नौजवान बच्चियों के सामने। नौजवान, चलो लड़के तो थोड़े होते हैं, थोड़े से बेशर्म होते हैं, लेकिन बच्चियों के सामने ये मौजू छेड़ने का क्या मकसद है? हमारे स्कूलों कॉलेजों के अंदर इतनी कसरत से इस मौजू पे, इतने धड़ल्ले से ये बात की जाती है कि शर्म तो पता नहीं किधर चली गई, लव मैरिज है और अरेंज मैरिज है। भाई ये क्या होता है? हाँ, इंतखाब करना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि अपनी बिटिया की शादी हज़रत अली से कर दो, लेकिन आपने हज़रत फातिमा से पूछा है कि फातिमा तुम बताओ कि तुम्हारी शादी अली से कर दूं, कि मेरे खानदान में सबसे शरीफ शख्स ये है। लेकिन हमारे यहाँ एक है कि लड़के लड़की पहले डेट पे जाते हैं, एक दूसरे को देखते हैं, इब्तिदा से जब अल्लाह की लानत बरस रही है तो आगे क्या चलेगा? और कितने लोग हैं, और हमने जितने ऐसे लोगों को देखा है, हो सकता है आपके सामने कुछ ऐसे लोग हों कि मोहब्बत की शादी है तो चल गई, लेकिन जितने ऐसे लोगों को देखा है, अकली तौर पर एक्सपेक्टेशन हो जाती हैं, एक्सपेक्टेशन होने के बाद फिर आप 100% बन के आओ, सामने वाले को अच्छा नहीं लगता। बहुत सी ऐसी बातें हैं कि इंसान एक दूसरे में देखता है, क्वालिटीज़ देखता है, लेकिन वो जब साथ रहते हैं तो फिर वो चीज़ें समझ में आती हैं। और इसने और तबाही मचाई कि लिव एंड रिलेशन करना शुरू कर दो, और हमारे मुल्क में इसका तमद्दुन करना शुरू कर दिया जा रहा है। अल्लाह हिफाजत फरमाए कि लिव एंड रिलेशन के अंदर लड़के और लड़की इकट्ठे रहेंगे, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, जैसे ये कोई गुनाह की बात ही नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रोज़ी तंग फरमा देते, तबाही मच जाती है इंसान की ज़िंदगी में, और मगरिब तबाह हो चुका है इसकी वजह से। जो आपके जानने वाले रहते हो आप उनसे पूछ लीजिए, मेरे जानने वाले जो रहते हैं उन्होंने मुझे बताया कि 40-40, 50-50 साल हो जाते हैं, साथ रहते हैं, उनसे कहते हैं शादी कर लो, कहते हैं जी ओल्ड फैशन है, शादी करना ओल्ड फैशन है, हम लोग शादी नहीं करते। हम शुक्र करें पाकिस्तान में रहते हैं, इन मुल्कों में रहते हैं जहाँ शादी करने को, निकाह करने को इबादत समझा जाता है। खैर बहरहाल, ये इब्तिदा यहाँ से होती है कि लड़की को कोई लड़का पसंद आ जाता है, लड़के को कोई लड़की पसंद आ जाती है, नज़र के बहकने की वजह से, नज़र के बेहया होने की वजह से। और बदनज़री की बेहयाई, ये तो जन्नत में भी इजाज़त नहीं है, बदनज़री की जन्नत में भी इजाज़त नहीं है। क्यों हमारी नज़र फरिश्तों पे नहीं जाती? क्यों हमारी नज़र अल्लाह की ज़ात पर नहीं जाती? बार बार हमारी नज़र असबाब पर ही क्यों जाती है? हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के किस्से में ख़ास तौर पर ऐसे बच्चों को, ऐसी बच्चियों को ख़ास तौर पर सबक है। कोई आपसे कहते हैं मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, उसको साफ मना कर दो, झिड़क दो, खबरदार मुझसे मोहब्बत करने वाले मेरे माँ बाप हैं, मुझसे मोहब्बत करने वाले मेरे अल्लाह हैं, मुझसे मोहब्बत करने वाले रसूलुल्लाह हैं। मोहब्बत इंतहाई पाकीज़ा रिश्ता है, मोहब्बत इंतहाई पाकीज़ा रिश्ता है। लेकिन ये कैसी मोहब्बत है जिस मोहब्बत में कपड़े गंदे होने शुरू हो जाते हैं? मैं थोड़ा हार्श हो रहा हूं, लेकिन मैं बहुत माफी चाहता हूं कि मैं ये बात कहने पे मजबूर हूं। ये कैसी मोहब्बत है कि जिसकी वजह से इंसान के ख्यालात में बहीमियत आना शुरू हो जाती है, ख्यालात के अंदर हैवानियत आना शुरू होती है? भाई मोहब्बत तो माँ और बेटे के दरमियान होती है, एक मुकद्दस रिश्ता है। मोहब्बत बेटी और बेटे के, बहन और भाई के दरमियान होती है, एक मुकद्दस रिश्ता है। मोहब्बत औलाद और वालिदैन के दरमियान होती है, मोहब्बत अल्लाह और बंदे के दरमियान होती है, मोहब्बत बंदे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान में होती है। गंदगी वाली मोहब्बत कहाँ से मोहब्बत कहलाने के काबिल है? कि हथौड़े दिल पर है, मगज़े दिमाग पे खूंटे, बताओ इश्क मजाजी के मज़े क्या लूटे? क्या वजह है कि माँ अच्छी नहीं लगती, बाप अच्छा नहीं लगता, माँ से नफरत होने लगती है, बाप बुरा लगने लगता है? तो बस ये चीज़ें हैं। बहरहाल हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने पहले नंबर पर इन्ना लनराका मिनल मुहसिनीन का ये जवाब दिया कि देखो मुझसे मोहब्बत न करो, मैं तो बस अपने परवरदिगार की मोहब्बत चाहता हूँ, मैं तो सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत चाहता हूँ। दूसरा, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ख्वाब की ताबीर का इलम जानते थे। मैं ख़ास तौर पर यहाँ उलमा से मुखातिब हूँ, और इसके अलावा आप हजरात से भी जिक्र करना चाहता हूँ एक दिल का हाल कि मेरे ख्याल के अंदर, और हमारे चंद एक अकाबरीन से भी मैंने सुना कि हमारे पास से ताबीर का इल्म उठ गया है। इल्म तावीर
को हम नहीं जानते। हालांकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब की ताबीर फजर के बाद दिया करते थे। चुनांचे अहले ताबीर फरमाते हैं, अगर ख्वाब की ताबीर देनी है तो फजर से जहर तक के दरमियान दी जाए, इसके अलावा औकात में ख्वाब की ताबीर न दी जाए। चुनांचे मेरी भी कोशिश ये होती है कि जो ख्वाब की ताबीर पूछते हैं उनसे कहते हैं ये फजर से जहर के दरमियान पूछें, इसके अलावा ख्वाब की ताबीर नहीं होती। दूसरी बात यह है कि ख्वाब सब कुछ नहीं होता, लेकिन ख्वाब ऐसा नहीं है कि ख्वाब कुछ भी नहीं होता, समझ रहे जी। ख्वाब नबूवत के 46वां हिस्सा में से एक हिस्सा है कि ख्वाब अल्लाह रब्बुल इज्जत से और बंदे के दरमियान एक कलाम होता है जिसकी जबान इंसान को नहीं आती, लेकिन ख्वाब की शक्ल में वो चीज़ सामने आती है। तो ख्वाब बहरहाल ख्वाब होता है और ख्वाब हकीकत नहीं होता, लेकिन बहरहाल इसमें बहुत से राज होते हैं। एक मिसाल के तौर पर वाकया सुनाता हूँ, तकरीबन 1-1.5 साल पहले की बात है। हमारे अकाबरीन में से एक है जिनका भी इंतकाल हो गया। उनके पास फजर की नमाज के बाद एक नौजवान मस्जिद के पिलर के बाहर बैठा होता था। तकरीबन 1 महीना हो गया उसको देख रहे हैं कि फजर यहाँ पड़ता है। भैया अजनबी आदमी है, हमारी मस्जिद का नहीं है, महल्ले का नहीं है, 40-50 साल से इमाम थे उस जगह पर, मैंने इसको कभी देखा नहीं है, लेकिन मुसलसल 1 महीने से मैं इसको पिलर के पास देख रहा हूँ। कहने लगे कि जी हाँ, बुलाया उसको, नाश्ता वगैरह कराया। कहने लगे जी क्या मकाम है? कहा जी हजरत, मैंने आपके बारे में सुना है कि आप ख्वाब की ताबीर देते हैं, तो मुझे ख्वाब की ताबीर लेनी थी। कहा जी बताओ। हजरत मैंने ये ख्वाब देखा है, एक ख्वाब सुनाया। लगे मियाँ पहली बात तो यह है कि ख्वाब तूने नहीं देखा, ये किसी और का ख्वाब है। कहने लगे हजरत आप सच पूछें तो ये मेरा ख्वाब नहीं है, मेरी अहलिया का ख्वाब है। तो हजरत ने एक तकरीर की और तकरीर के बाद फरमाया कि देखो इसकी ताबीर में ना पढ़ो, अलबत्त तदबीर में तुम्हें बताता हूँ। कहा हजरत नहीं, आपके पास ताबीर लेने आया हूँ, तदबीर लेने नहीं आया, आप बराए मेहरबानी मुझे ताबीर दें। कहा नहीं, मैं नहीं चाहता इसकी ताबीर तुम्हें पता चले। कहा नहीं हजरत, मुझे बताएं। फरमाया कि अच्छा सुनना चाहते हो तो फिर सुनो। पहले उसको ठंडा किया कि देखो वादा करो कि कुछ गलत नहीं करोगे। कहा हजरत आपसे वादा करता हूँ कुछ गलत नहीं करूँगा। फरमाया कि मियाँ तुम्हारे ख्वाब की ताबीर यह है कि जो तुम्हारी अहलिया है इसकी तुम्हारी शादी होने से पहले 2 बच्चे हुए हैं, जिसमें से एक का इंतकाल हो गया है और एक जिंदा है जिसकी उम्र 8 से 10 बरस के दरमियान है। हक्का बक्का रहेगा, हजरत ऐसा कैसे हो सकता है, मेरी जब शादी हुई तो बीवी तो ऐसा नहीं था, मर्द को पता होता है हजरत ऐसा नहीं था। कहा फोन करो, का फोन करो, मेमनी जबान में बात नहीं करना, उर्दू में बात करना, लाउड स्पीकर खोलो। जब पूछा तो उसने कहा हाँ बिल्कुल सही है, ऐसा ही है। तो मुझे आजकल उस बच्चे की याद बहुत आ रही है। मसला ये था कि वो औरत पहले इस्लाम के दायरे इस्लाम में नहीं थी, काफिरा थी, और काफिरा से मुसलमान हुई थी और हालत कुफर में उसके 2 बच्चे हुए थे जिसमें से एक का इंतकाल हुआ था। फिर इसने इस्लाम कबूल करके इससे शादी की थी, तो इनको पहली बात बताने की ज़रूरत महसूस नहीं की। यानी ख्वाब आपको इतनी बारीकी तक लेके जाता है। एक नौजवान आया अलामा इब्ने सीरी रहमतुल्लाह अलैह के पास और कहने लगा कि हज़रत ये ख्वाब देखा कि आसमान से एक हाथ निकला है, उसमें 5 उंगलियाँ हैं, 5 उंगलियाँ, इससे क्या मुराद है, लानत मुराद है, क्या मुराद है? कमियाँ ये ख्वाब तुमने देखा ही नहीं है। हजरत ऐसा ना कहें, क्या ये ख्वाब तुम्हारा नहीं हो सकता, ये किसी फिकह के बहुत बड़े इमाम का ख्वाब हो सकता है। कहाँ हजरत, ये तो इमाम मालिक का ख्वाब है, उन्होंने आपके पास भेजा है। फरमाया उनसे कहो कि 5 चीज़ों का इलम सिर्फ अल्लाह के पास है, लिहाजा तुम ये सोच रहे हो कि मैं मदीना से निकलूंगा तो मेरी मौत आ जाएगी या नहीं आएगी, उसके लिए इस्तिखारा करने की ज़रूरत नहीं, जाओ हज करके आओ। तुम्हारी मौत का इलम तुम्हें नहीं है कि कब आएगी कब नहीं आएगी, उन 5 में से 1 है, कुरान में 5 चीज़ों का। अलावा इब्ने सीरी के पास एक साहब आए, हजरत मेरा मैंने ख्वाब में देखा कि अजान हो रही है। क्या माशाल्लाह हज करोगे? थोड़ी देर के बाद एक और आदमी आया, हजरत ख्वाब में देखा कि अजान हो रही है, मैं चोरी से बाहर आ जाऊं वरना हाथ काटेंगे। शागिर्द हैरान, दोनों की ताबीर अलग। फरमाया कि उसने जब ताबीर पूछी थी तो वो नेक इंसान था, तो वह अज़्ज़िन फिन्नास यातू का रिजालन, वहां पर हज के लिए अजान का हुक्म है,
لہٰذا میرا دل اس طرف متوجہ ہوا تو میں نے اس کو کہا کہ حج کرو گے، چنانچہ اس نے حج کیا۔ اور یہاں پر اس نے جب اذان کا سنا تو ایک بدکار آدمی اذان کا سن رہا ہے تو اس کا معنی کچھ غلط ہے، تو فَأَذَّنَ مُؤَذِّنٌ، ایک شخص نے اذان دی کہ تم انکم لسارقون، تم چور ہو، لہٰذا مجھے سمجھ میں آیا کہ یہ شخص چور ہے۔ چنانچہ واقعتاً وہ شخص چور نکلا، اس کے ہاتھ کٹے۔ ایک صاحب آئے کہنے لگے، حضرت میں نے خواب میں دیکھا میری چارپائی کے نیچے آگ جل رہی ہے۔ تو فرمایا ماشاءاللہ بڑی دولت آئے گی، بہت پیسہ آئے گا۔ کچھ عرصے کے بعد ایک اور آدمی آیا، کہنے لگا میری چارپائی کے نیچے آگ لگی ہوئی ہے، کہنے لگا بہت بڑا نقصان ہوگا۔ تو اس نے بھی آگ دیکھی چارپائی کے نیچے، اس نے بھی آگ دیکھی چارپائی کے نیچے، کیا فرق ہے؟ کمیاں اس نے آگ دیکھی تھی سردی کے موسم میں، سردی کے موسم میں آگ فائدے مند ہے۔ اس نے آگ دیکھی گرمی کے موسم میں، گرمی کے موسم میں آگ جو ہے وہ نقصان دہ۔ لہٰذا اس کو تعبیر نقصان کی ہے، اس کو تعبیر فائدے کی۔ تو خواب کا علم بڑا اہم ہوتا ہے۔ تو بہرحال جو ہمارے علماء کرام ہیں ان کو اس پہ محنت کرنی چاہیے۔ بہت چیزیں ہوتی ہیں خواب کے اندر، انسان کو بڑے واضح اشارے مل جاتے ہیں، بہت چیزیں خواب کے اندر انسان کو سمجھ میں آتی ہیں، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ تقوی و طہارت اس درجے کا ہو کہ خواب کا علم کا اکثر حصہ الہام پر مبنی ہوتا ہے۔ ایسی بہت سی چیزیں ہیں۔ چنانچہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو جواب میں فرمایا کہ دیکھو، تمہارا کھانا آنے سے پہلے پہلے میں تمہارے خواب کی تعبیر دے دوں گا۔ چنانچہ دو باتیں سمجھ لیں، مبلغ کو چاہیے کہ وہ کوئی وقت ضائع نہ جانے دے، جہاں موقع ملے کام کی بات دین کی بات کر دے، نمبر ایک۔ نمبر دو، مبلغ کو چاہیے کہ واضح کر دے کہ میں کتنی دیر بات کروں گا، سمجھا دے تاکہ سامنے والا مطمئن رہے کہ مجھے اتنی دیر بات کرنی ہے، اور پھر اتنی دیر ہی بات کرے۔ یہ نہیں کہ بس 5 منٹ لگا کے میں ختم کرتا ہوں اور جناب شیخ صاحب نے 20 منٹ لگا دیے، یہ بس ایک بات بتا کے بس میں ختم کرتا ہوں اور 10 باتیں بتانا شروع کر دی، چلے 2 بات ہوگی 3 بات ہوگی، لیکن 10 بات بتا کے 1 گھنٹہ مزید لگا دیا، اس سے سامنے والا اکتا جاتا ہے، اس کا نقصان ہوتا ہے، اور وہ اگلی مرتبہ کسی کی دین کی بات سننے نہیں آئے گا۔ آپ نے تو اپنی بات سنا دی، کہہ دی، لیکن اس کا نقصان ہو گیا، اس کا اعتبار اٹھ گیا کہ سنانے والے سے، سننے والے سے۔ تو یہ حضرت یوسف علیہ السلام کے طرز سے سمجھ میں آیا کہ سنانے والے کو وقت کی پابندی کرنی چاہیے، سنانے والے کو سامنے والے کے وقت کا خیال کرنا چاہیے، سنانے والے کو سامنے والے کی مینٹیلیٹی کا خیال رکھنا چاہیے، اس کے لحاظ سے زبان استعمال کرنی چاہیے، اس کے لحاظ سے اوقات استعمال کرنی چاہیے۔ پھر حضرت یوسف علیہ السلام نے اس کی تعبیر عطا فرمائی، وہ تعبیر کیا تھی اور تعبیر کیسے بنی، انشاءاللہ اس کے بارے میں آئندہ ذکر کروں گا۔ اللہ سمجھنے کے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔